जय जिनेन्द्र। आज हम देखेंगे खांसी की दवाई घर पर कैसे बनती है। कितनी भी पुरानी खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, ये जो गोली बनाएंगे उससे आपकी खांसी चली जाएगी। दो ही चीज़ों से बनती है, अजवाइन और देसी गुड़। कैसे बनानी है, क्या करना है आपको, अजवाइन को सेक लेना है, अच्छी तरह से सेकना है कि अजवाइन काला बन जाए। फिर ठंडा होने दीजिए, उसके बाद में पीस लीजिए मिक्सी में। पीसने के बाद देसी गुड़, जितना आपने अजवाइन लिया है उतना ही आप उसमें गुड़ ले लीजिए और दोनों को मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद में छोटी छोटी आप उनकी गोलियां बना दीजिए। देखिए आप, इस तरह से गोलियां बनती हैं, इस तरह से देख लीजिए आप। ऐसी छोटी छोटी आपको गोलियां बनानी है। 2 गोली सुबह और 2 गोली आपको शाम को लेनी है। पर याद रहे, पानी नहीं पीना है। 3 दिन लीजिए आप। डॉक्टर भी हमें 5 दिन की दवाई देते हैं। किसी किसी को तो 1 दिन में ही आराम हो जाता है, पर आपको अगर ज़रूरत है तो आप 3 दिन 4 दिन ले सकते हैं। कोई नुकसान नहीं है अजवाइन और गुड़। किसी को लेते ही उल्टी हो जाती है तो उल्टी में आपका सारा कफ निकल जाएगा, और किसी किसी को शाम को आप लेंगे तो सुबह आपको पेट की सफाई होगी, तभी आपका सारा कफ निकल जाएगा। दूसरी, किसी को रात को खांसी आ जाती है, दिन में नहीं आती है पर रात को अचानक बहुत ज़्यादा खांसी आती है, सो भी नहीं पाते हैं। उनके लिए दूसरा प्रयोग है। आपको क्या करना है, कढ़ाई में सेंधा नमक आधा चम्मच, छोटी आधी चम्मच ले लेना है। उसके बाद सेकना है नमक को। थोड़ा सा नमक सिक जाएगा, 1 गिलास पानी लेना है और वो कढ़ाई में डाल देना है। ऊपर से आपको ढक्कन लगा देना है। पानी फिर उसके बाद गिलास में ले लेना है। फिर थोड़ा सा नींबू डालना है और जिसे खांसी है उसे दे दीजिए। रात को वही पानी नमक वाला नींबू डाल के चाय के जैसा चुस्की लेके धीरे धीरे 1 घूंट पीना है। देखिए आप, तुरंत उनकी खांसी बंद हो जाएगी। चमत्कार देखिए आप, तुरंत उनकी खांसी बंद हो जाएगी। फिर दूसरे दिन आप उसको अजवाइन की गोली दे सकते हैं। तो यह बहुत अच्छी जानकारी है। आप वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें, और हाँ, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। फिर मिलते रहेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय जिनेन्द्र।